अल्लाह का बनाया एक ऐसा खूबसूरत परिंदा जो अपना घोंसला ही नहीं बनाता, फिर ये परिंदा अपने अंडे कहाँ देता है? दरअसल इस परिंदे का नाम है व्हाइट टर्न। ये परिंदा अपने चमकते सफेद परों और गहरी काली आंखों से पहचाना जाता है। ये परिंदा ज्यादातर बहरुल काहल और बहरुल हिंद के जजीरों में पाया जाता है और इसकी सबसे दिलचस्प बात ये है कि ये अपना घोंसला ही नहीं बनाता। वैसे तो सारे परिंदे अपने बच्चों के लिए घोंसला जरूर बनाते हैं, लेकिन व्हाइट टर्न अपने अंडे बराह रास्त दरख्त की शाखों पर देता है और अंडे वहीं महफूज रहते हैं। और ये व्हाइट टर्न अंडा भी सिर्फ एक ही देता है और अंडा कभी कभी दरख्त की शाखों से गिर के टूट भी जाता है और फिर ये अंडे की ज्यादा देखभाल करते हैं। मजीद वाकयात के लिए देखते रहिए हिस्ट्री हब। वस्सलाम।